बेसिकली मैं ख़ुद सऊदी होता हूँ और मैंने ये सीपीटी के बारे में जो है वो एफबी और यूट्यूब के ऊपर देखा था। मेरी वालदा हैं, उनके घुटनों में बहुत ज़्यादा तकलीफ़ थी, चलने फिरने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम थी। हमने काफ़ी सारे उनके इलाज वगैरह भी कराए और बेसिकली जो मुझे इसमें इनके इलाज में डर था वो ये था कि ये किसी भी किस्म की जो है वो एलोपैथिक मेडिसिन जो है वो नहीं ले सकती थी, क्योंकि उनका रिएक्शन हो जाता था। तो ये चीज़ जो है, इनका इलाज जो था सीपीटी वालों का, वो विदाउट एनी मेडिसिन के है, जो एडजस्टमेंट वगैरह करके बैकबोन को ठीक करते हैं और पोस्चर सीधा करके जो भी दर्द या तकलीफ़ है उसको ख़त्म करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मैं इनके पास आया हूँ और इन्होंने जो ट्रीटमेंट किया है उससे बहुत ज़्यादा फ़र्क है और बड़े क्विक रिज़ल्ट जो है वो हमें इसके मिले हैं। तो मैं लोगों को भी ये रिकमेंड करूँगा कि वो ज़्यादा से ज़्यादा अपने जो भी वालिद हैं, वालिदैन हैं, बहन भाई हैं, जिनको भी ये इशू है, ठीक है, वो सीपीटी पे लेके इंशाल्लाह उनको शिफा होगी।